नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजेश्वरी है और मैं देहरादून से बिलोंग करती हूँ। मैं पिछले 5 साल से अपने चेहरे पे जो मेरे काले धब्बे थे, ये इतने ज़्यादा हो गए थे कि मैं इनसे बहुत परेशान हो गई थी। मैंने उम्मीद ही खो दी थी। मुझे अच्छा नहीं लगता था कुछ भी कि मैं बाहर जाऊँ या कहीं भी किसी को फेस करूँ। मैंने बिल्कुल उम्मीद खो दी थी। तो दोस्तों, एक दिन वीरेंद्र सर मेरे पास आते हैं। उन्होंने मुझे कोर ओरेक्वी के बारे में बताया और स्टम्वी के बारे में बताया। मैंने इसको लिया, 6 मंथ यूज़ किया और ज़बरदस्त रिजल्ट आए हैं। इतने ज़बरदस्त कि जो उम्मीद मैंने खो दी थी, मेरी इससे उम्मीद जाग गई है और ये जो थोड़ा बहुत है ये बहुत जल्दी चले जाएंगे। इस प्रोडक्ट का तो कोई जवाब ही नहीं है।